हरियाणा इलाका मोहम्मद मुजफर भाई वालेकुम तो वाले और मीडिया का बेनतहा शुक्रिया कि उन्होंने इस एहसास को मुझे रखा है कि आज कराची के एक और नौजवान का लाशा हम उठाने जा रहे हैं अभी हमने रहमान शहीद भाई की नमाज जनाजा अदा की है और सिर्फ शहर कराची आलिया ने कराची या अब्दुलरहमान भाई के खानवादा या इनके वालदेनी नहीं पूरा मुल्क सोगवार है हर आंख अशकबार है क्योंकि आज एक और नौजवान जीते जाते जिंदगी के मुख्त तजुबों से गुजरते अब्दुल रहमान के जिंदा रहने के बुनियादी हक को उससे छीना गया उसे वही माना, कतल किया गया उसका खबूस ये था कि वो बामीर था उसने जहाँ डकेती हो रही थी नॉर्थ कराची में जिस दुकान पे उससे अब्दुल रहमान का कोई वास्ता नहीं था लेकिन वो बेहिश नहीं था वो बेजमीर नहीं था उसने उन रहजनों डाकुओं को डकेती से रोकने के लिए वो एक डाकू और से जा के भिड़ गया उसको रोक लिया वहीं पर काबू कर लिया दूसरे ने उसके ऊपर फायर किया जिससे उसके यहाँ जबड़े से गोली जाहिर है के दिमाग के किसी हिस्से पर लगी और वो जानवर हो गया शहीद हो गया एक और कराची का नौजवान एक बेटा हमसे बिछड़ गया हम भी यहाँ पर आते हैं तो हमारे लिए भी बात करना बहुत मुश्किल होता है कि हम नुमाइंदे हैं मेरे हलके का नौजवान है सरजानी का एने दो सौ चवालीस का अब जाहिर है कि इस पूरे निज़ाम में जो खराबियाँ बिगाड़ है उसको दूर करने में मुझे मैं ये इतराफ करता हूँ कि हम भी पूरी तरह कामयाब नहीं हुए लेकिन मुझे लगता है कि अब हमें पीछे मुड़कर नहीं देखना सैकड़ों दर्जनों हमारे बच्चे हमसे छीन लिए गए हैं कभी दहशत गर्द कभी मजहबी मुनाफरत के मारे कभी की मुनाफरत के मारे और कभी ये सियासी इख्लाफ के मारे इंतहा पसंदी में जिस तरह की वारदात होनी और ये बेरोजगारी है महंगाई है उसका खात्मा किए बगैर ये वफ़ात की भी जिम्मेदारी है ये वजीरजम शहबाज शरीफ की भी जिम्मेदारी है कानून नाफिज करने वाले रियासती वफाकी इदारे हों और ख़ास तौर पर जो सूबाई इदारे हैं जो महकमा पुलिस है और वजीर अला सिंह की जो पंद्रह सालों से एक ही जमात की हुई सूबे पर मुसल ये चौथी उन वेरों जागीरदारों की हुई है जिन्होंने जिन्होंने बेपना करप्शन करके अपने जायदाद अमलात और दौलत के तो अम्बार लगाए हैं लेकिन कराची को वैशियों दरिंदों दहशत गर्दो डाकुओं और रहजनों के रहम पर छोड़ दिया है मैं आज मुजफ्फर भाई जो भाई शहीद के वालिद हैं इनकी मौजूदगी में मैं ये मुतालबा करता हूँ मेरे कन्वीनियर खालिद अब्दुल सिद्दीकी भाई का कमेटी और से ये मुतालबा करता हूँ की अब मेरे बच्चों की हिफाजत का इंतजाम किया जाए अब ये बेजा मासूम और बेगुनाह लोगों की जानों का अतलाफ अतलाफ रोका जाए इन्हें भी जीने का हक दिया जाए कितनी उम्मीदों से हम बच्चों को बड़ा करते हैं अपने घर में ये नौजवान रोजगार के लिए निकलते हैं, मेहनत करते हैं, तालीम हासिल करते हैं, मुल्क की खिदमत का जज्बा लेकर अमली मैदान में आते हैं तो कोई मोबाइल की स्नैचिंग की वारदात कोई गाड़ी की स्नैचिंग की कोई किसी दुकान पर रहसनी डकैती लूटमार और ये मेरे बच्चे जो है वो आज दिन शहीद हो रहे हैं। अब इनफ इज इनफ अब हमारा सब्र भी अपनी तमाम हदूद को पार कर चुका अब इसके बाद इंसानियात की रोकथाम होनी चाहिए जो कातिल है उन्हें गिरफ्तार होना चाहिए ये जो मासी और माशरती मसाइल है महंगाई बेरोजगारी गुरबत फिर बिजली गैस की लोड शेडिंग पानी का बहरान इन सारे मसाइल पर वफाक को और सूबाई हुकूमतों को मिलकर कोई जामे मौसर हमत अमली बनानी होगी ये रमजान में तो लोग सब्र कर रहे हैं लेकिन रमजान के बाद ईद हमारे लिए खुशियों का प्याम नहीं है हमारे लिए इस बात का तस्दीर अहद है कि हम सर उठाकर चलना चाहते हैं सर उठाकर जीना चाहते हैं वरना हमें मौत भी मंजूर है और ये जो टैक्स हम देते हैं जो हमारे जान माल आबरू की हिफाजत का टैक्स है खुदा की कसम हम पर यह हराम है अगर ये टैक्स हम दे और हमारी जानों हमारे माल मता इज्जत और आबरू की हिफाजत सिंध के वडेरे जागीरदार सूबाई हुकूमत वजीर आला करने में नाकाम हो तो फिर हमें भी फैसला करना होगा कि ये टैक्स का देना हम पर हराम है गहे का टैक्स ये जबर है, ना इंसाफी है बदमाशी है अब ये सिलसिला बंद होना होगा हम अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेंगे काफिलो की गिरफ्तारी तक चैन से नहीं बैठेंगे और उसके बाद अगर ये सिलसिला नहीं रुकता तो फिर हम सीएम हाउस का घेराव करेंगे पूरा शहर कराची के नौजवान एक एक बच्चा एक एक बहन माँ बेटी हम इंशाल्लाह वजीर हाउस जाकर बैठेंगे और अपने टैक्स का हिसाब मांगेंगे अपना रोजगार जो कोटा सिस्टमी है, है उसकी भेंट चढ़ा दिया साढ़े तीन लाख का पंद्रह सालों में हमारे बच्चों का रोजगार छीन कर उन्हें बाई किया और फूड पांडा के हवाले कर दिया हमें अपना रोजगार अपना हक हाँ वापस चाहिए बस मैं मजम्मत करता हूँ स्थानीय की और वजीर पाकिस्तान चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस सिंध कोर्ट और चीफ ऑफ दी आर्मी स्टाफ से भी यहाँ डीजी रेंजर सिंह और वजीराज सिंह से मैं मुतालबा करता हूँ की अब इस सिलसिले को बंद कराएं अब अपनी जिम्मेदारी पूरी करें हमारा ताबन उन्हें मिलेगा